तो आज हम बनाएंगे कफ कैंडी, जिसको खाकर ना आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी, अगर आपको खांसी है तो। और अगर नहीं है अभी तो बाद में के लिए रख लेना। तो सबसे पहले आपको 50 ग्राम अदरक को अच्छे से भूंज लेना है, फिर उसको थोड़ा सा वॉश करके उसका जो काला काला सा हो गया ना पार्ट, उसको है ना बढ़िया छील लेंगे। अब अदरक को किस लो या फिर ब्लेंड कर लो, और फिर उठाओ एक पैन, उसमें डालो वो अदरक किसा हुआ और अच्छे से उसको थोड़ा सा मिक्स कर लो, मतलब भूंज सा लो, ठीक है। फिर उसमें डालेंगे 100 ग्राम अपन डालेंगे गुड़, उसको अच्छे से मेल्ट कर लो और उसको जब तक चलाओ थोड़ा इस तरीके से उसमें बुलबुले नहीं आ जाते, मतलब 4-5 मिनट तक लो फ्लेम पे ऐसे चलाना। जैसे ही वो हल्का हल्का टाइट होने लगे फिर उसको एक प्लेट में निकाल लेना, और फिर जैसे ही थोड़ा सा ठंडा हो जाए, जैसे मतलब हाथ में लेने लायक हो जाए, फिर उसकी छोटी छोटी बॉल बनाना और उनको कोट कर लेना। काला नमक और शक्कर का पाउडर लेना, थोड़ा सा उन दोनों को मिक्स करके उससे कोट कर लेंगे और बस कफ कैंडी बनके तैयार।